भाई जबरदस्त एक नंबर की चीज, अगर आपको लेनी हो तो यहीं से लेना। तो आंटी आई है हरियाणा से और इन्होंने करा है अराउंड 1 लाख का पीसी बिल्ड। तो आंटी आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और क्या यूज के लिए आपने पीसी लिया है? मैंने ये गेम खेलने के लिए ओनली, जैसे मैं अपनी कोई भी वीडियो या ब्लॉग्स बनाती हूँ मैं वो एडिट करने के लिए। भाई जबरदस्त एक नंबर की चीज, अगर आपको लेनी हो तो यहीं से लेना। मजा आ गए भाई, मेरे को तो जबरदस्त, इतना बढ़िया बना के दिया था सर ने, कत्ती कसर ही नहीं छुट्टी। एक नंबर की चीज है, बहुत ही प्राइस में भी बहुत ही सस्ता, औरों से तो बहुत ही सस्ता। कंपेरिजन करके देखा तो सबसे बढ़िया, सबसे क्वालिटी वाली चीज, सबसे एक नंबर चीज मिली भाई। कत्ती सर ने एकदम झकास बना के दे दिया। तो ठीक है, अगर आपको भी कराना है बिल्ड तो आप विजिट कर सकते हो रिक्स ऑफ इंडिया को। तो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, कॉन्टेक्ट कर सकते हो। कर सकते हो, पक्का कर सकते। जय श्री राम, राधे राधे।